My mom always told me, everything happens for good. But not to people who just believe that, but to those who actually keep going, one foot in front of the other, step by step. Giving up is never an option. Strive, fall, get back up, keep moving, keep flying until you reach the horizon. Just keep telling yourself that you can and you will watch me. Because you are your only competition. Hey guys, hi. This is Abhishek, Master Teacher of Physics at Vedantu. Kaise chal rahe bachche? Bachchon ki zindagi. Sab badhiya bachche? All good, all great. So it's been so long that I came up here right now and just spoke to you. It's been really long, hai na? Thoda motivation, thoda confidence badhana. Bahut din ho gaye, nahi hue. We all have been trying to cater to a specific set of grades, CBSE 9 one day, CBSE 10, ICSE 10th, all of those. But right now today I'm here, from the title and the thumbnail you must have understood what I'm going to do today, isn't it? We are just going to talk, we're going to motivate ourselves, especially during this lockdown, especially during the time when a lot of schools have not opened yet. And even if the online classes are going on, they are hardly one or two in number, you are confused, you are a bit confused, kya kare hum aage, aage badhna hai, nahi badhna hai, kaise badhna hai. So all those things people today here, I'm going to talk about. ठीक है तो सेशन के एंड तक रुक जाना मैं ज्यादा वक्त ही लूंगा 10 से 15 मिनट बस आपसे बातें करूंगा और निकल जाऊंगा मैं ठीक है तो लेट्स स्टार्ट कि व्हाट एग्जैक्टली आई एम गोना टॉक टुडे अबाउट सो आई एम गोना टेक फाइव मेजर इंपॉर्टेंट थिंग्स दिस फाइव थिंग्स केम अप व्हेन आई टुक अ वेरी स्मॉल सर्वे ऑन माय रेगुलर सेशंस यू नो ऑन अ मास्टर क्लास व्हिच आई टुक वेरी रिसेंटली फ्रॉम दिस सर्वे आई फाउंड आउट कि दिस फाइव थिंग्स आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट काइंड ऑफ क्वेश्चंस कमिंग फ्रॉम द स्टूडेंट्स सो आई एम अज्यूम कि ये सारे बच्चों में सेम होगा फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन से ग्रेड से तो सबसे पहला कंफ्यूजन या सबसे पहला कंसर्न जो मुझे बच्चों से आया कि सर मैं कौन सा टाइम टेबल फॉलो करूं विच टाइम टेबल शुड आई फॉलो फॉर द बेस्ट इफेक्टिव वे ऑफ स्कोरिंग मार्क्स ड्यूरिंग स्पेशली ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन पीरियड वेरी वैलिड क्वेश्चन नंबर टू सर हाउ कैन आई मेंटेन माय फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ बोथ टुगेदर एंड शुड आई फोकस ऑन मेंटल हेल्थ शुड आई फोकस ऑन फिजिकल हेल्थ की चल जाएगा क्योंकि बार बार का तो खा नहीं रहे सर घर का ही खा रहे क्या है ना नंबर टू नंबर थ्री How should I start my preparations for all the subjects out there for CBSE 10th, ICSE 10th, whatever board I'm appearing to, whatever class I'm appearing to? Valid question again. What is the kind of paper pattern I can expect? Fourth question. And the fifth and the most important one, sir, how can I stay motivated throughout this lockdown where I am all by myself? How can I do it? So these are the five key most important things, people, which I'm going to talk about today, starting right now for the first one. What should be my timetable? तो बच्चों पहली बात मैं एकदम क्लियर करना चाहूंगा आई एम नो वन टू टेल यू कि व्हाट काइंड ऑफ टाइम टेबल यू शुड फॉलो बिकॉज आई एम अ वेरी स्ट्रॉन्ग बिलीवर ऑफ अ काइंड ऑफ मेंटालिटी वेयर आई नो दैट ईच एंड एवरी स्टूडेंट इज डिफरेंट ईच एंड एवरी ह्यूमन बीइंग इज डिफरेंट आई माइसेल्फ इज अ नाइट आउट आई कैन स्टे वेरी लेट एट नाइट अवे बट इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू वेक अप अर्ली इन द मॉर्निंग एंड स्टडी समथिंग बट आई कैन डू अ लॉट ऑफ वर्क ड्यूरिंग द नाइट टाइम मैं चाहूँ तो तीन या चार बजे तक जग सकता हूँ आप चीजें सॉल्व कर सकते हैं हम काम कर सकते हैं लेकिन सुबह जल्दी उठने का मैं थोड़ा सा लेजी हूं मैं थोड़ा नहीं मैं तो बहुत ज्यादा लेजी हूं सो आई एम दैट सॉर्ट ऑफ पर्सन आप में से भी 50% इज विल पीपल हु लव मॉर्निंग 50% पीपल विल बी देयर हु लव स्टेइंग अप एट नाइट एंड टॉकिंग एंड स्टडिंग एंड व्हाटएवर इट इज राइट सो आई एम नॉट द राइट पर्सन टू टेल यू व्हाट काइंड ऑफ टाइम टेबल यू हैव टू फॉलो बट आई नो वन रूल विच यू कैन यूज हियर एंड दैट डज नॉट depend upon the time. It's independent of the time when you wake up, when you sleep, what kind of a kind of activities you have in your day. And that one single rule, people, I like to call it as the 8-hour rule. What is this 8-hour? I'm pretty sure everyone knows that how many hours are in a day, people? There are 24 hours. So if I just divide those 24 hours into three categories, three sections of time, three intervals of time, that would come out to be 8 hours each, right? 8 in 3, 24 hours, right? So what I believe in is, if you are at least taking this particular 8 hours and dedicating it to certain things. For example, 8 hours, pehla set of 8 hours, I'll dedicate to sleeping and I'll not touch that. That is locked. Us 8 hours mein main koi bhi upar niche nahi karunga, wo mera fixed hai. To mera bhi aise hai, main jitna bhi late ho jaun, farak nahi padta, main 8 ghante ya 7.5 ghante ke baad hi uthunga, bhai sahab, main nahi kar raha, aur koi uske pehle. Agar, until unless it's absolutely necessary, main nahi uth raha sir. I'll make sure that I sleep for at least 7.5 hours, 8 hours, Obviously, your sleep cycle matters, but this the time intervals also matters a lot. Number two, very important. Number two, the second set of 8 hours, what you're going to do? You're going to enjoy
That time is the time, this 8 hours is the time where you finish off your breakfast, lunch, dinner, वो सारे टाइमिंग इसमें इंक्लूडेड है. तीन चलो एक मान लिया कि 1 घंटे आपने बिता दिया ब्रेकफास्ट लंच और डिनर के लिए. उसके बाद आपने जो बचे 5 घंटे उसमें आपने मूवी देख लिया, खेलने चले गया, अपने दिमाग को मेंटल रेस्ट दे दिया, फिजिकल फिजिकल फिटनेस भी आपने स्मार्ट किया. उसके बाद जो फाइनल बचा हुआ 8 आवर्स है, वी ऑल डेडिकेट यूजुअली यूजुअली वी ऑल डेडिकेट इन अवर स्कूल्स, बट राइट नाउ सिंस द लॉकडाउन इज हैपनिंग, आई डोंट थिंक दैट इज हैपनिंग. एंड ऑल्सो द ऑनलाइन क्लासेस विच आर हैपनिंग, दैट इज ऑल्सो फ्रॉम मैक्स टू मैक्स 4 आवर्स और समथिंग, नॉट मोर देन दैट एज मच आई हैव सीन टिल नाउ. 8 आवर्स का अभी तक किसी का खुला नहीं है फिलहाल, 4 आवर्स होती है. तो that next 8 hours which you have the last category, 4 hours you study dedicatedly from whatever is happening on the school, the rest 4 hours you dedicate it to online classes, you study yourself, keep that time apart. This is the final first routine which I would like to help you guys or to think on. कि ये मेरा suggestion है, अगर आप follow करना चाहते हो तो follow कर सकते हो. 8 घंटे sleep, straight forward. 8 घंटे सोना, 8 घंटे खेलना कूदना, 8 घंटे पढ़ना, खत्म. ठीक है. अब एक important सी बात ये आती है, सर आपको लगता है 8 घंटे कम है बहुत पढ़ने के लिए? बहुत बच्चे बोलते हैं मुझे 8 घंटे तो बहुत कम है सर, मेरे जिंदगी में 8 घंटे नहीं पढ़े बच्चों. लेकिन आई एम प्रीटी श्योर कि यहाँ पर से बहुत बच्चे होंगे जो और पढ़ना चाहते होंगे. तो बच्चों ये जो आपका खेलने कूदने का टाइम है 8 घंटे का, उसमें थोड़ा कट शॉर्ट कर दो, क्योंकि अगर आपने 3 घंटे खाना पीना भी कर लिया उस दौरान, टीवी भी देख ली, जो बाकी 5 घंटे बच्चे हैं उसमें से आप मेरे ख्याल से 2 या 3 घंटे कटआउट कर ही सकते हो, और इसके अपने जो पढ़ने वाला कैटेगरी 8 आवर्स का उसमें 11 आवर्स कर सकते हो इजिली अगर आप चाहते हो तब. लेकिन अपने सोने के टाइमिंग से प्लीज उसको घटाना मत. प्लीज मेक श्योर दैट यू गाइस आर गेटिंग अ वेरी गुड स्लीप, बिकॉज स्लीपिंग इज सुपर इंपॉर्टेंट. सोना जरूरी है, पढ़ना भी जरूरी है, सोना उससे ज्यादा जरूरी है बच्चों, बहुत ज्यादा जरूरी है, मेरी बात मान लो. ठीक है. सो सोना बहुत ज्यादा जरूरी है, और 8 घंटों के लिए एज अ स्टूडेंट सोना बहुत ज्यादा जरूरी है. ठीक है. तो उससे कम मत करना, इस टाइम से कम कर दो और यहां पर बढ़ा. ठीक है, मेरी बात मान लो इस बात को लेकर. चलो ये हो गया. नाउ एक और चीज पहले पॉइंट में मेंशन करना चाहूंगा, क्योंकि यार इतना लॉकडाउन चल रहा है और सारी चीजें ना रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है एज स्टूडेंट्स, इट्स अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हम अपने स्टडीज को खुद संभालें. क्यों भाई, एग्जाम आपको लिखना है आगे, है ना? एग्जाम तो आप ही लिखोगे 1 साल के बाद, होगा नहीं होगा बात की बात है, लेकिन एग्जाम तो आप ही लिखोगे 1 साल के बाद. टॉपर बनोगे तो आप ही का नाम न्यूज़पेपर में आएगा, है ना? फेल होगे तो आप ही का नाम बदनाम होगा, है कि नहीं? वो सब बात की बात, लेकिन अगर फेम आपका पेपर लिखना है आपको, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी? आपकी, राइट? सो इट्स प्लीज कंसिडर दिस एज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, नो मैटर स्कूल्स आर रनिंग और नॉट, आई एम एजुकेटिंग यू नो टेक्स्ट बुक्स और नॉट, आई विल मेक श्योर दैट समहाउ आई विल स्टडी. एंड नाउ ऑनलाइन क्लासेस गोइंग ऑन वेदांतु ऑल्सो एंड एवरीवेयर एल्स, प्लीज मेक श्योर दैट इज हैपनिंग. देयर आर मोर देन 1500 वीडियोस ऑन द चैनल राइट अवे. आप कोई भी टॉपिक सर्च मारो अलॉन्ग विद द टीचर्स नेम, यू विल बी गेटिंग इट ऑन यूट्यूब, गारंटीड, है ना? पहला पॉइंट. I hope you guys agree with me. If in case you agree with me on this, hit that like button right now. आज शायद लाइव नहीं आया मैं, रिलीज सॉरी अबाउट दैट. कोई बात नहीं, इन्फॉर्मेशन पूछना ज्यादा जरूरी है rather than coming online. अब चलते दूसरे बात, दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट की, जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ. तो बच्चों आई डोंट थिंक आई नीड टू एम्फसाइज ऑन दिस अ लॉट. देर हैव बीन अ लॉट ऑफ कोट्स अवेलेबल ऑनलाइन एंड लॉट ऑफ सेइंग्स अवेलेबल ऑनलाइन दैट A healthy mind can only reside in a healthy body. अगर आप physically fit नहीं हो तो mentally भी fit नहीं हो सकते हो. Mentally fit होने का मतलब ये नहीं होता है कि आप clever हो, आप smart हो, आप intelligent हो, नहीं. Mentally fit होने का मतलब ये भी होता है कि आप emotionally stable हो, depression में तो नहीं हो, जल्दी frustrated तो नहीं हो जाते, short tempered तो नहीं है. अगर माँ ने पापा ने बोल दिया यार switch off कर दो light, चिढ़ तो नहीं जाते आप. 1 घंटे extra पढ़ने के लिए बोल दिया, चिढ़ तो नहीं जाते आप. घर में एक काम बोल दिया, थोड़ा शॉर्ट टेम्पर नहीं हो जाते? अगर ये सब चीजों से गो थ्रू कर रहे हो ना, तो बच्चों थोड़ा इशू है. ठीक है, थोड़ा सा इशू है. तो प्लीज समझो इस बात को कि यू हैव टू बी फिजिकली फिट एंड यू हैव टू मेंटली फिट एज वेल. सो टू बी मेंटली फिट आपको अपने फिजिकल फिटनेस का ख्याल रखना पड़ेगा. आई हैव गॉट सो मेनी ईमेल्स फ्रॉम स्टूडेंट्स सेइंग दिस कि सर मैं मेंटली डिप्रेस्ड हूं ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन, मुझे बाहर जाने का भी मन ही नहीं करता, क्योंकि लॉकडाउन होने के बाद मेरे को आदत सी हो गई है. I have seen my a lot of students when they used to play 7 hours or 5 hours, 6 hours every single day in the starting period of the lockdown. But now, since the lockdown has been a pretty strict for a lot of days, they now can't even play for 1 hour or 2 hours because their physical fitness is gone. And they are mentally depressed also because their body physically active nahi hai. To bachcho, calories burn karna bahut zyada zaruri hai.
आप लोगों में वो इजी काम है क्योंकि आप बच्चे हैं अभी, आपको फर्क नहीं पड़ेगा। ओबेसिटी के कारण आपको कुछ होने नहीं वाला है फिलहाल, लेकिन मेक श्योर दैट यू डोंट एंटर इन टू दैट रीजन। मेक श्योर पीपल दैट यू आर हेल्थी फिजिकली एंड मेंटली बोथ, यू विल स्टार्ट फीलिंग हैप्पी एज वेल। ठीक है, दिस वॉज माई सेकंड पॉइंट, वेरी इंपॉर्टेंट, व्हिच आई रियली वांट टू टेल ऑल ऑफ यू गाइस कि कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और अगर इंस्पिरेशन चाहिए तो यहां देख लेना, कोई चिंता नहीं है। मजाक कर रहा हूँ बच्चों, अमृतसर के भी काफी अच्छे डोले छोले हैं। हर सर से मत पूछना, हर सर के डोले छोले, हर सर शादी शुदा है, कुछ नहीं कर सकते। ओके, लेट्स कम बैक टू द थर्ड पॉइंट टुडे, एंड द थर्ड पॉइंट इज हाउ शुड आई स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर एवरी सब्जेक्ट। सो स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट यू नो ऑल द ग्रेड्स ऑफ दैट, आई एम नॉट डेडिकेटिंग माय सेल्फ टू एनी पर्टिकुलर बोर्ड एग्जामिनेशन सच, उसके बारे में एक्स्ट्रा पॉइंट में दूंगा। लेकिन लेट मी स्टार्ट विद कि हर एक सब्जेक्ट को मैं हर एक ग्रेड में कैसे पढ़ सकता हूँ। तो बच्चों एक एक्सरसाइज है जो हम टीचर्स अपने आप करते हैं, एक छोटा सा एक्सरसाइज हम करते हैं, बहुत सारे टीचर्स करते होंगे, कि हम चैप्टर्स को डिवाइड करते हैं इन टर्म्स ऑफ एफर्ट एंड स्कोर्स। एफर्ट एंड स्कोर्स मतलब इस चैप्टर को पढ़ने में कितना एफर्ट लगेगा और इससे मुझे स्कोर कितना मिलेगा। जैसे अगर मैं सीबीएसई 10 की बात कर लूँ, सीबीएसई 10 का अगर, क्योंकि 5 चैप्टर आईसीएसई 10 में जाएगा, 15 चैप्टर में उसको डिवाइड नहीं कर पाऊंगा अभी, तो मैं अगर सीबीएसई 10 की बात करूँ 5 चैप्टर में, लाइट ऑल ऑफ यू इट्स अ हाई स्कोरिंग चैप्टर, ऑल्सो इट्स अ हाई एफर्ट चैप्टर, क्योंकि चैप्टर बहुत बड़ा है और बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट्स में। दूसरा ह्यूमन आई में मीडियम एफर्ट है, मीडियम स्कोरिंग है, 5 मार्क्स। लाइट में 8 है, मीडियम एफर्ट मीडियम स्कोरिंग। When it comes down to electricity, again, it's high effort, high scoring, 8 marks again. Electricity से आपके से 8 marks के आते हैं question papers में। फिर आती है magnetic effects. Magnetic effects में आगे ये 5 marks का question है और magnetic effects में भाई effort बहुत ज़्यादा है। It's a high effort but medium scoring. High effort and medium scoring. When it comes down to sources of energy, it's low effort and low scoring. Why? क्योंकि मैं source of energy 1 घंटे में पढ़े खत्म कर सकते हो और वो low scoring भी है, 3 marks का। ठीक है? तो it's like 8-5-8-3. 8-5-8-5-3. ये है आपका ratio. तो इफ इन केस यू आर डेडिकेटिंग योर टाइम, अभी आपको पता है कि आपको किस चैप्टर में कितना टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा, कितना एफर्ट होगा आपका और कितना आपको मार्क्स मिल सकता है, और जितना आप एफर्ट डाल रहे हो क्या वो वर्थ है और मुझे एक्चुअली कितना एफर्ट डालना चाहिए। तो प्लीज ट्राई आउट दिस पीपल फॉर ऑल दी सब्जेक्ट्स आउट देयर। मैंने फिजिक्स का बताया, तो 9th ग्रेड हो, 10th हो, आप आईसीसी में हो, सीबीएसई में हो, फर्क नहीं पड़ता है। आप हर एक चैप्टर को अपने हिसाब से एफर्ट वाइज और मार्क वाइज जो आपको पिछले साल के पेपर्स में दिख रहा है उस हिसाब से उसको डिवाइड कर दो। So you will have a better picture कि मुझे इस चैप्टर में कितना मुझे एफर्ट डालना पड़ेगा। तो पॉइंट पेपर ये है मेरा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आपको अपनी प्रिपरेशन कैसे स्टार्ट करनी चाहिए। दिस विल बी वन ऑफ दी मोस्ट इफेक्टिव वे। और ये सब नहीं करना है तो छोड़ो, पिछले साल के क्वेश्चन पेपर्स को उठाओ, फर्क नहीं पड़ता कौन से ग्रेड में हो, टेक अप दोस क्वेश्चन पेपर्स एंड जस्ट गो थ्रू देम। यू विल हैव अ बेटर पिक्चर कि हाउ मेनी मार्क्स कम फ्रॉम एवरी चैप्टर एंड व्हाट आर द इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। ये तो करना है यार, ये तो तरीका सही हुआ ना, क्योंकि जो बोर्ड पेपर्स में आता है वही तो पढ़ोगे, करेक्ट? That's it. इसी से रिलेटेड एक है कि सर मैं जब भी प्रिपरेशन करना स्टार्ट करूंगा तो मैं किस बात पे अपना सबसे ज्यादा ध्यान रखूं, सबसे फोकस मैं किस बात पे दूं। उसका आंसर बच्चों बहुत ही सिंपल है, 2019 के एग्जाम से यानी कि 2020 के एग्जाम से बच्चों सीबीएसई का पैटर्न चेंज हो चुका है। आईसीसी का नहीं हुआ है बच्चों, सीबीएसई का हुआ है, सीबीएसई वालों की बात करता हूं मैं। अब सीबीएसई के पेपर्स में आते हैं सिर्फ 3 सेक्शंस। सेक्शन ए 1 मार्क का, जहां पे होते हैं 20 क्वेश्चंस। कितने मार्क्स का सेक्शन है, होता है 20 मार्क्स, 1 मार्क के क्वेश्चन। सेक्शन बी 3 मार्क्स के 10 क्वेश्चन आते हैं, 30 मार्क्स, 20-30-50 मार्क्स। सेक्शन सी अगेन 5 मार्क्स के 6 क्वेश्चन आते हैं, 30 मार्क्स, तो 30-30-20-80 मार्क्स हो गया। ठीक है, ये है मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन आपके पेपर का। तो अभी जब आप अपना पढ़ाई करना स्टार्ट करोगे और पढ़ाई स्टार्ट करने से पहले आई एम प्रीटी श्योर कि आप लोग प्रीवियस ईयर के बोर्ड पेपर्स देखोगे और आपको क्लैरिटी हो जाएगी कि कौन से चैप्टर से 5 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं। या तो हमारे पुराने वीडियोस देख लेना, स्क्रीन टेक्स्ट वीडियोस देख लेना, हमारे उमंग के वीडियोस देख लेना, उसमें हर में बताते हैं कितने मार्क्स के क्वेश्चन हमारे चैप्टर से आते हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, सो दिस मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन पीपल इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, बिकॉज इस मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन से आपको पता चलेगा कि आपको हर एक क्वेश्चन में कितना टाइम लगेगा करने को, एंड यू विल नेवर फील दैट द पेपर वॉज लेंथी नो मैटर व्हिच एवर एग्जाम यू राइट। समझ भाई बात? जैसे कि मैं हर एक मार्क के क्वेश्चन के लिए जब मैं प्रैक्टिस करना स्टार्ट करूँ, जब मैं क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना स्टार्ट करूँ, जब मैं क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस करूंगा, हर एक एक मार्क के क्वेश्चन के लिए आई पर्सनली विल नॉट स्पेंड मोर देन 1 मिनट एज अ स्टूडेंट। तो जब भी मैं 1 मार्क के क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूं, मैं 1 मिनट के ऊपर अपना टाइम नहीं लूंगा। ठीक है, 1 मिनट, 1 मार्क के लिए 1 मिनट। तो मेरा आंसर होना चाहिए 1 वर्ड का या तो 1 लाइन का, साथ ही 1 मिनट के अंदर हो जाएगा खत्म। एवरी 3 मार्क क्वेश्चन आई विल नॉट टेक मोर देन 2-3 मिनट्स। कितना?
एवरी थ्री मार्क्स क्वेश्चन आई विल नॉट टेक, टू थ्री कम बोलते हमने, सो थ्री टू फाइव मिनट्स तक बोलते हैं, ठीक है, एवरी थ्री मार्क क्वेश्चन यू विल नॉट टेक मोर देन थ्री टू फाइव मिनट्स. तो यानी कि अगर मैं बोर्ड एग्जामिनेशन की बात करूं, 20 मार्क्स के जो क्वेश्चन है सेक्शन ए के, आपके 20 मिनट में हो जाने चाहिए, ठीक है. चलो सोचने के लिए आपको वक्त लग दिया 30 मिनट्स. अब आती है 3 टू 5 मिनट्स, 10 क्वेश्चन होते हैं, 10 क्वेश्चन 5 मिनट के, 5 मिनट आपने लगा दी, मैक्स टू मैक्स 50 मिनट हुए, 50 मिनट प्लस आधा घंटा कितना हो गया भाई, 120 मिनट्स हुए. 120 मिनट्स में आपके दो सेक्शन खत्म हो चुके हैं, सेक्शन ए और सेक्शन बी दोनों. अगर मैं 3 मार्क्स के क्वेश्चन के लिए सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट स्पेंड कर रहा हूँ, मैक्स टू मैक्स 3 से 5 मिनट स्पेंड कर रहा हूँ, तो मुझे कितना पॉइंट्स लिखना है वहां पे, सिर्फ 3 पॉइंट्स लिखने, उससे ज्यादा नहीं. हर एक मेरा आंसर 3 पॉइंट्स का होगा, उसके ज्यादा नहीं होगा, टू द पॉइंट होगा, स्टोरीज नहीं लिखूंगा. अब आती है बात 5 मार्क्स के क्वेश्चन की. 6 क्वेश्चन होते हैं, फॉर ए 5 मार्क क्वेश्चन आई कैन टेक मैक्स टू मैक्स 10 मिनट्स. एक्चुअली 8 से 10 मिनट का टाइम होता है, 10 मिनट ले लिया हमने, 6 क्वेश्चन 60 मिनट्स, यानी कितने घंटे हो गए, एक घंटा हो गया ना, है कि नहीं. मेरे पास 6 क्वेश्चन है, 10 मिनट लिए मैंने, तो 6 टेन 60 मिनट, 60 मिनट इज 1 आवर. वहां पे 1 आवर 20 मिनट्स हुआ था, इसमें मैंने 1 आवर ऐड कर दिया, 2 आवर्स 20 मिनट्स में बच्चों आपका पूरा क्वेश्चन पेपर खत्म. 3 घंटे का पेपर होता है, 2 आवर्स 20 मिनट्स में आपका पूरा क्वेश्चन पेपर खत्म. अब भी आपके पास 40 मिनट बच चुके हैं, उन 40 मिनट में आप क्या करोगे, पूरे के पूरे पेपर को रिवाइज करोगे, और रिविजन में भी आपके 3 से 5 मार्क्स बच्चों ईजिली बच जाएंगे, ईजिली बेटर, ठीक है, कॉन्फिडेंट. तो ये था बच्चों आपका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन, और मुझे पर्सनली कितना टाइम स्पेंड करना चाहिए जब मैं इन्हीं सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करूं. तो हमने अभी तक क्या क्या कर दिया, टाइम टेबल समझ लिया, हमने अपने फिजिकल मेंटल हेल्थ का इंपॉर्टेंस समझ लिया, और हमने ये भी समझ लिया कि हाउ शुड आई स्टार्ट प्रिपेयरिंग माई स्टडीज, एंड नंबर 4 मेरे ये भी समझ क्वेश्चन पेपर पैटर्न क्या होगा, और मुझे हर एक मार्क्स क्वेश्चन के लिए कितना टाइम स्पेंड करना चाहिए, कि ताकि जब मैं पढ़ना स्टार्ट करूंगा मैं इसी को ध्यान में रखकर पढ़ना स्टार्ट करूंगा, एक साल पहले ही मैं प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दूंगा, ताकि मैं एंड मोड में मुझे परेशानी ना हो. अब आती है बच्चों फिफ्थ पॉइंट की बारी, और फिफ्थ पॉइंट की बारी बच्चों सॉर्ट ऑफ मोटिवेशन, आई बिलीव यू विल एग्री विद मी ऑन दिस. तो फ्रैंकलिन रूजवेल्ट का एक ब्यूटीफुल कोट है, जिसे मैं बहुत बार अपने सेशन से दोहराता हूं, इट्स वन ऑफ माय फेवरेट कोट्स आउट देयर, जो बहुत बहुत डीप है. द कोट सेज, द कोट गोज लाइक दिस, अ स्मूथ सी नेवर मेड अ स्किल्ड सेलर. आई डोंट नो कितने बच्चों ने ये बात सुनी होगी, अगर सुना है तो, अगर आपने मेरे सेशन देखे तो हमने सुनी होगी शायद, अगर नहीं सुना है तो सुन लो बच्चों ध्यान से. अ स्मूथ सी नेवर मेड अ स्किल्ड सेलर, कहने का तात्पर्य ये है कि बच्चों किसी भी शांत सी ने, शांत समुद्र ने कभी भी एक स्किल्ड सेलर को जन्म नहीं दिया. नो सेलर वॉज बॉर्न हु स्किल्ड थ्रू अ स्मूथ सी. टेक ऑल दिस स्ट्रगल्स विच इज हैपनिंग विथ यू राइट नाउ इन लाइफ, take all the struggles, the pandemic, the crisis, online classes, you know, school system, education, जो भी आपके सामने चल रही फिलहाल, इसको सब एक वेवी सी की तरह लो, एक ऐसे समुद्र की तरह लो जो बहुत वेवी और स्मूथ नहीं है, लेकिन जब आप इस सी को क्रॉस करोगे, no one will be better than you. Keep the destination in your mind, people, and enjoy the journey. क्योंकि ये जो जर्नी है ये आपको एक स्किल्ड स्टूडेंट बनाएगा, एक इंटेलिजेंट स्टूडेंट बनाएगा, एक स्मार्ट स्टूडेंट बनाएगा, एक कॉन्फिडेंट स्टूडेंट बनाएगा. क्योंकि जब इतना कुछ झेल लिया यार, डेस्टिनेशन में कुछ हो ना हो क्या फर्क पड़ता है ना. दैट्स ऑल पीपल, दैट्स ऑल आई वांट टू टेल यू. सो टेक ऑल दिस एज अ पार्ट ऑफ योर लाइफ, व्हाटएवर इज हैपनिंग राइट नाउ, व्हाटएवर इज हैपनिंग राइट नाउ. देयर आर लॉट ऑफ फैमिलीज आउट देयर हु आर सफरिंग, देयर आर लॉट ऑफ फैमिलीज आउट देयर हु आर trying to help others. There are a lot of families out there who are just in their house, saving themselves. And there is nothing wrong in any of the three out there. It's how life is. Make sure that you're doing your part. Just be confident and keep going. You will reach your destination with the success you need. That's all for today, people. Thank you so much for listening to me for almost 20 minutes. Thank you so much. I believe this session made a small change in your thought process in some or the other way. Thank you so much, people. Until we meet the next time, this is Abhishek signing off. Do not forget to like, share and subscribe the video right now. And also, do let me know in the comment section how much you love today's session. Bye, people. Take care. Enjoy.